मेरी जिंदगी की सबसे बदतरीन प्रेजेंटेशन थी। आपकी इस ये प्रेजेंटेशन के आदमी लिए बहुत बहुत ज़हीन है, इतना ज्यादा सोचता है कि बोल ही नहीं पाता। हाँ, वैसे तुम इस अमरीकी सर्जन को कैसे जानती हो? मैंने इसे इंटरनेट पर देखा था। कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं। सवाल जवाब का सेशन शुरू हो गया। जी कहिए। डॉक्टर आमिर, इस हॉस्पिटल की कामयाबी में सबसे बड़ा हाथ आपका है। आप तुर्किया के सबसे ज्यादा इनामी याफ्ता और प्लास्टिक सर्जरी के बेहतरीन सर्जन्स में से हैं। आपके क्लिनिक और करियर का मुस्तकबिल क्या है, हमें कुछ इस बारे में बता सकते हैं? सभी जानना चाहते हैं। सबसे पहले तो इज्जत अफजाई के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इस हॉस्पिटल को इस मकाम तक लाना सिर्फ और सिर्फ मेरा नहीं बल्कि हमारी पूरी टीम का एक कारनामा है। आज मैं दुनिया के बेहतरीन हॉस्पिटल में से एक का सरबराह हूं, लेकिन वक्त आ गया कि अब नई मुहिम्मात का आगाज किया जाए और कुछ बड़ी तब्दीलियां की जाएं।